से जाकर आ जाए उसे हर से मुक्ति मिल जाए दोस्तों को देख रहे है दोस्तों ये जी आपने बिल्कुल दोस्तों पर देख रहे इसे नरक का मंदिर में जितनी भी मूर्तियां बनी हुई है उन्हें देखकर पूरी तरह मौजूद है जिस एक बहुत दिखो ने बनवाया था क्योंकि इस मंदिर की मूर्ति नर्क में देने वाली सजाओं के बारे में दरअसल मंदिर भारत में नहीं बल्कि थाईलैंड में मौजूद है जिसे एक बहुत दक्ष्यों ने बनवाया था दरअसल वो सभी को यही बताना चाहते हैं कि जो लोग एक को सताते हैं दूसरों की तरीके कहना था मैं लोगों को नर्क में देने वाली सजाओं से डराना चाहता था ताकि लोग गलत पर क्या क्या होता है दरअसल उनका होता तक कहना था कि मैं लोगों को नर्क में देने वाली सजाओं से डराना चाहता करता था ताकि लोग गलत काम करना पूरी तरह से छोड़ दें इसलिए उन्होंने ये मंदिर बनवाया इस टेंपल के अंदर आपको कहीं भी किसी भी भगवान की मूर्ति नजर नहीं आएगी लेकिन ऐसा कहा जाता है कि जो कभी एक बार इस मंदिर से जाकर आ जाए उसे हर हाँ पाप से मुक्ति मिल जाती है और कई सारे पापी लोगों ने इस मंदिर में जाने के बाद सभी गलत कामों को छोड़कर सही रास्ता फूल जो गाचे थके तक तो रूप हमें आकर्षण कर फूल दिए जी अपनी माला बनान को मूर्ति दें तो सम्मान निदर्शन है एबारे फूल ही जी आपनी बिछाना छड़िए दें तो दृश्य देखे से ही सुबाशे अपन मन पुलकित तो हो भावुन पुष्पी যদি আপনি চিতায় সাজান তাহলে এই পুষ্পকে আর কেউ সম্মান করে না একই রকম কথা সেই একই পুষ্প এক পরিস্থিতিতে সম্মান পাচ্ছে এক পরিস্থিতিতে নয় কেন কারণ এতেই লুকিয়ে রয়েছে একটা গুরুত্বপূর্ণ শিক্ষা এর সারমর্ম হল এটাই যে এই সম্মান ব্যক্তি বা বস্তুকে করা হয় না সম্মান করা হয় সময় এবং পরিস্থিতিকে এবার এই যে সময় তা কখনোই আমাদের বসে থাকে না আমাদের বসে থাকে পরিস্থিতি আমাদের পরিস্থিতি কেমন হবে তার সিদ্ধান্ত স্বয়ং আমরাই নি আর যেরকম আমাদের পরিস্থিতি হবে সেরকমই আমাদের সম্মান করা হবে